क्लासिक फुल हाफ इंजन हीटिंग। पिस्टन की आवाज़ आ रही थी तो पिस्टन में दो निकली हुई हाँ ये दो निकली हैं, दो बार लगी हैं। देख सकते हैं भाई, ये जो प्ले आ गई है, इसमें रिंगें लगती हैं, वो कट गई, पूरी जल गई है। क्या बाद में पहले इसकी डॉल खोल लेंगे और इसमें वाल पड़ेगा, इसका वाल टाइट पड़ेगी, वाल सील पड़ेगा। तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो। इसमें मिसिंग प्रॉब्लम थी नहीं, इसमें धुआं दे रहा था गाड़ी, देख सकते हैं चढ़ रहा है, यहाँ पे चढ़ गया था, है ना। तो इसका पिस्टन चेंज होगा, लॉक किट चेंज होगी, पूरी नहीं पड़ेगी। इसमें गाड़ी चली है 33,854 FI।